हेलो दोस्तों, क्या आपने नोटिस किए हैं कि आपका सीलिंग फैन जैसे ही इन्वर्टर से चलता है, आपके फैन में एक तरह से साउंड प्रोड्यूस होता है। ऐसा क्यों? आखिर इन्वर्टर में ऐसा क्या है जो साउंड प्रोड्यूस कर दे रहा है? जबकि आपका घर में जो नॉर्मल इलेक्ट्रिसिटी आती है और उससे अगर चलता है, तो आपका फैन में कोई साउंड नहीं प्रोड्यूस होता है, वो स्मूथली चलता है। आज हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों इन्वर्टर के बारे में। तो दोस्तों इन्वर्टर की वजह से ही क्या हो रहा है, आपका फैन में क्या हो रहा है, साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। तो हमारे घर में जो इन्वर्टर होते हैं, उसमें आप ध्यान दिए होंगे, अगर नहीं ध्यान दिए होंगे, जिसके घर में नहीं भी हैं, तो दोस्तों उस इस फिगर में देख सकते हैं, एक बैटरी है और एक इन्वर्टर है। तो दोस्तों क्या होता है, जब हमारा घर में इलेक्ट्रिसिटी आती है, उस कंडीशन में क्या होता है, ये इन्वर्टर क्या करता है, आपका इस बैटरी को चार्ज करता है। और चार्ज करता है किस फॉर्म में? हमारा जो एसी है, उसको डीसी में कन्वर्ट करता है पहले, उसके बाद इस बैटरी को चार्ज करता है, क्योंकि बैटरी हमारा डीसी से ही चार्ज होगा। ओके? अब जैसे ही लाइट कटता है, ये जो बैटरी है वो ये स्टोर्ड एनर्जी को क्या करता है, इस इन्वर्टर के थ्रू कन्वर्ट करता है एसी में, और वही एसी आपका सारे इक्विपमेंट को फ्लो करता है करंट, जिससे सारा इक्विपमेंट आपका चलता है। तो इससे क्या होता है कि आपका फैन में थोड़ा साउंड प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो जाता है। तो आपने अगर पता होगा, तो आपको अगर थोड़ा-सा भी नॉलेज होगा, तो हमारा जो इलेक्ट्रिसिटी होता है, उसका फ्रीक्वेंसी होता है 50 हर्ट्ज, और 50 हर्ट्ज और उसका एक वेव फॉर्म होता है जिसका नाम है साइन वेव। कैसा होता है साइन वेव? तो अगर मैं आपको दिखाऊँ, तो साइन वेव मैं आपको दिखाऊँ, तो ये होता है आपका इस तरह का साइन वेव। तो ये नॉर्मल आपका जो अल्टरनेटिंग करंट आता है, उसका वेव फॉर्म होता है। जब हमारा इन्वर्टर इस तरह का साइन वेव प्रोड्यूस करता है, मतलब एसी करंट जो प्रोड्यूस करता है, तो उस कंडीशन में इन्वर्टर क्या होता है, वो उतना क्षमता नहीं होता है कि प्योर आपका साइन वेव कन्वर्ट कर पाए। तो उस कंडीशन में क्या करता है हमारा इन्वर्टर, स्क्वायर वेव जनरेट करता है। जैसे स्क्वायर वेव कैसे होता है, तो नेक्स्ट फिगर में जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, इस फिगर में ये है आपका स्क्वायर वेव इन्वर्टर। आपका स्क्वायर वेव बनाया, तो स्क्वायर जब वेव बनाया, तो क्या हो रहा था, हमारा कई इक्विपमेंट का लाइफ क्या हो जा रहा था, घट जा रहा था। क्यों? क्योंकि हमारा प्योर साइनसोइडल नहीं मिलने के कारण हमारा जो लाइफ स्पैन है हमारे इक्विपमेंट का, वो घट जा रहा था, जिसके कारण हमारा इक्विपमेंट जल्दी खराब हो रहा था, बल्ब जल्दी उड़ रहा था। तो इस तरह का प्रॉब्लम, कई तरह का प्रॉब्लम आ रही थी। तो उसके बाद क्या हुआ, मॉडिफाई किया गया उस वेव को और उस इन्वर्टर को, जिससे हमारा साइन वेव जैसा बन जाए। तो दोस्तों जैसे मॉडिफाई किया, तो मॉडिफाई करते हुए क्या किया गया, उसके बाद हमको जो मिला, तो मॉडिफाइड साइन वेव, मतलब साइन वेव के जैसा दिखने लगा, लेकिन थोड़ा उसमें भी हमारा क्या था, फॉल्ट था। तो जैसे कि देख रहे हैं मॉडिफाइड साइन वेव को, तो इस वेव में देखिए दोस्तों, ये भी स्मूथ नहीं बन रहा, देखिए ये भी स्मूथ नहीं बन रहा। तो इस कारण भी क्या हो रहा था, हमारा सारा इक्विपमेंट में कई तरह का हार्मफुल इफेक्ट पड़ रहा था। तो हार्मफुल इफेक्ट पड़ने के कारण हमारा सारे इक्विपमेंट का लाइफ स्पैन फिर भी घट रहा था। तो उसके बाद क्या हुआ इन्वर्टर का, तो इन्वर्टर पहले हमारा आ गया स्क्वायर वेव, उसके बाद मॉडिफाई करके क्या बनाया गया, मॉडिफाइड साइन वेव। उसके बाद और उसको मॉडिफाई किया गया, उसके बाद हमारा जो अभी आने लगा इन्वर्टर, उसमें लिखा हुआ रहता है प्योर साइन वेव इन्वर्टर। तो दोस्तों जब प्योर साइन वेव इन्वर्टर आ गया, तो दोस्तों आपका फैन का जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा था, तो वो साउंड प्रोड्यूस आपका घट गया, सारा इक्विपमेंट में क्या हो गया, लाइफ स्पैन बढ़ गया। अब ऐसा नहीं कि किसी में साउंड प्रोड्यूस नहीं हो रहा तो उसका लाइफ स्पैन उतना ही है, उसका भी लाइफ स्पैन घट रहा था, सारा डैमेज जल्दी हो रहा था, जिसके कारण हमारा जो इन्वर्टर कंपनी है, प्योर साइन वेव बनाने की कोशिश किया और बना दिया प्योर साइन वेव, जिससे हमारा सारा इन्वर्टर अब आने लगा है प्योर साइन वेव इन्वर्टर। तो दोस्तों यहाँ तक तो हमको समझ में आया कि हमारे इन्वर्टर में ये प्रॉब्लम। अब बात रहा फैन साउंड क्यों प्रोड्यूस कर रहा है। तो दोस्तों फैन में क्या होता है, फैन में जैसे हमारा इलेक्ट्रिसिटी इंटरेक्ट करता है फैन का कॉइल में, तो उसमें बनता है एक मैग्नेटिक फील्ड, और वही मैग्नेटिक फील्ड को जब हम लोग यूनिडायरेक्शनल घुमा देते हैं, मतलब एक ही दिशा में जब घुमा देते हैं, तो उसमें जो रोटर लगा हुआ है, वो रोटर क्या होता है, घूमना स्टार्ट हो जाता है। तो रोटर जैसे ही घूमेगा दोस्तों, तो फैन आपका घूमने लगता है। तो इसी तरह करके क्या होता है, फैन हमारा घूमता है। तो ये जो स्क्वायर वेव और मॉडिफाइड साइन वेव के कारण जो उसमें मैग्नेटिक फील्ड बन रहा था, उसमें क्या हो रहा था, वेरिएशन आ जा रहा था। मतलब क्या, उसमें मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन बनना था एक ही डायरेक्शन में, उसमें वाइब्रेशन क्रिएट कर करके बन रहा था। जैसे यहाँ पे वेव देख रहे हैं, तो इस तरह अप डाउन हो रहा था, जिसके कारण क्या हो रहा था, हमारा मैग्नेटिक फील्ड क्या हो रहा था, वाइब्रेट कर रहा था। तो मैग्नेटिक फील्ड ही अगर वाइब्रेट करेगा, तो फैन में क्या होगा, फैन का जो रोटर है वो भी वाइब्रेट करेगा, और वाइब्रेट करने के कारण क्या हो रहा था, हमारा फैन में एक साउंड प्रोड्यूस हो रहा था, जिसके कारण हमारा ये कारण है कि फैन का साउंड प्रोड्यूस होने का कारण। और फैन का ये साउंड प्रोड्यूस होने के कारण, वाइब्रेट करने के कारण क्या हार्मफुल इफेक्ट पड़ रहा था, उसका कॉइल में इफेक्ट पड़ रहा था। सबसे बड़ा इफेक्ट पड़ रहा था क्या, कि उसका बेरिंग को डैमेज कर दे रहा था। बेरिंग डैमेज करने का मतलब क्या होगा, कि उसका बेरिंग जो स्मूथली घूमना था, उसको वाइब्रेट कर करके घूमने के कारण क्या हो रहा था, बेरिंग में जो बॉल्स डाला हुआ रहता, वो बॉल्स क्या हो रहा था, घिस जा रहा था, और हमारा
फैन जल्दी रिपेयर करने का ज़रूरत पड़ जा रहा था। दोस्तों इसी तरह प्रोड्यूस हो रहा था साउंड। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो दिल से आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें दोस्तों। शेयर करने से ही दोस्तों वीडियो दूसरे तक पहुँच पाएगा। दोस्तों आपका अगर सहयोग नहीं होगा तो दोस्तों मेरा कोई हिम्मत नहीं है कि इस चैनल को मैं बूस्ट कर पाऊँ। आपका सहयोग से ही दोस्तों यहाँ पे चैनल बूस्ट हो पाएगा और दोस्तों वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आदमी तक पहुँच पाएगा। आप अगर नहीं चाहोगे तो नहीं पहुँचेगा, सीधा-सा बात है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नया कांसेप्ट के साथ, एक नया टॉपिक के साथ।